गाइस वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम बात करने वाले हैं पतंजलि के बाम के बारे में। तो जी हाँ, बिल्कुल आप सही देख रहे हैं, पतंजलि का बाम भी आता है और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। ये देख सकते हैं, ये एक 25 ग्राम की डिब्बी है, उसमें आता है और इस तरह की पैकेजिंग है। एक ही साइज़ आती है और इसी वैरायटी में आपको मिलेगा। तो आज हम बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, इसको यूज़ कैसे करना है, इसके कंटेंट्स क्या है, प्राइस क्या है और ये किस किस चीज़ों के लिए काम आता है और आप इसका क्या यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, ये इसकी पैकिंग पतंजलि बाम फास्ट रिलीफ, ये ऊपर से इस तरीके का दिखता है। 25 ग्राम इसका कंटेंट टोटल वेट है, तो आप देख सकते हैं। और इसकी एमआरपी की बात करूँ तो ये 60 रुपये का आपको मिलता है, जो कि ये अब दूसरे कोई झंडू बाम से भी कंपेयर करेंगे या फिर और कोई से भी ब्रांड के कंपेयर करेंगे, उससे कई गुना सस्ता है ये और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव भी है। ठीक है। और आप इसकी एक्सपायरी की बात करें तो इसकी बहुत ही लंबी अराउंड 36 मंथ की एक्सपायरी आती है। आप देख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। ये देख सकते हैं 36 मंथ की। अब हम बात करते हैं कंटेंट्स के बारे में। तो ये आप कंटेंट्स देख सकते हैं, इसमें एक तो गंधपुरा तेल आता है जो मैक्सिमम कंटेंट उसका है, और दूसरा नीलगिरी तेल और तीसरा पुदीना तेल, इन तीनों का मिक्सचर आता है। और ये इसके अंदर बेस मटेरियल वही है, पैराफिन होता है या फिर पेट्रोलियम जेली होती है, ताकि वो उसकी चिकनाहट बनी रहे, इसके लिए। बाकी इसमें और कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, बाकी प्योर एक्सट्रैक्ट है और सारे ऑयल्स है। और आप देख सकते हैं, अब इसकी बात करते हैं। एक तो ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए ही है और दूसरा ये काम किस किस के लिए आता है। अब ये हर जो भी बाम बाहर जो हमको दूसरे ब्रांडिंग के मिलते हैं, वो जिस काम के लिए आते हैं, उन सब में ये हेल्पफुल है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव भी है। अगर किसी का जॉइंट पेन हो रहा है उसके अंदर, या किसी को जुकाम है, कोल्ड है, कफ है, उसके अंदर आराम से काम आता है। और अगर कहीं पे किसी को हेडेक हो रहा है या फिर कहीं गर्दन अकड़ा गई हो या कहीं पे पीठ दर्द या इंटरनल जो भी दर्द हो रहा हो, उसके ऊपर एक्सटर्नली अप्लाई आप कर सकते हो और ये बहुत ही इफेक्टिव है। और सर्दी ज़ुकाम इनमें तो, इन दोनों चीज़ों में तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। और जॉइंट पेन में तो ये आप अगर किसी को रोज़ रात को जॉइंट में दर्द होता हो, उसकी प्रॉब्लम ज़्यादा हो, किसी बुज़ुर्ग हो, तो आप मैं उनको सलाह देता हूँ कि वो ये रोज़ रात को लगा के सो सकते हैं। आपको डेफिनेटली आराम मिलेगा। थोड़ी कुछ देर बाद आप इसको लगाइए, इसके ऊपर पट्टी बांध के सो जाइए। और हेडेक में तो एज यूजुअल है ही है, तो क्योंकि अब इसमें कंटेंट्स एकदम प्योर है और आपको ये एक्यूरेट प्रोपोर्शन में मिलते हैं, इसलिए ये एकदम आपको जल्द से जल्द आराम देंगे और राहत देंगे। और बस बाकी तो इसके बारे में इतना ही था। अब मैं आपको इसको खोल के बता देता हूँ ये कैसा दिखता है। ये देखिए, मैं खोल रहा हूँ और ये अंदर इस तरीके का जेली लाइक स्ट्रक्चर आता है। इसमें आपको स्मेल तो नहीं आ पाएगी, पर हाँ आप देख सकते हैं। और ये 25 ग्राम की डिब्बे आती है और बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी है और प्रोडक्ट भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो मैं इसको आपको सलाह दूंगा कि बिल्कुल कि आप इसको यूज़ करके एक बार देखिए, आपको झंडू और दूसरे ब्रांडिंग के कंपैरिजन में इसमें ज़रूर फ़र्क दिखेगा और ज़्यादा इफेक्टिव भी है ये। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। आप प्लीज़ मेरे चैनल छोटे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा। थैंक यू।